क्या आप जानते हो मगरमच्छ एक ऐसा जानवर है जो अपने दांत दूसरों से साफ करवाता है और बदले में उसे कच्चा मीट भी खिलाता है। मगरमच्छ मीट खाता है तो वो अपने लंबे लंबे दांत को खुद साफ नहीं कर सकता, लेकिन वो जानता भी है कि अगर उसके दांत साफ नहीं हुए तो वो सड़ जाएंगे और फिर वो ठीक से शिकार भी नहीं कर पाएगा। फिर वो अपने दांतों को साफ करने के लिए अपना मुंह खोलकर लेट जाता है। उसके बाद स्पैरो जैसी बर्ड्स आकर उसके दांतों में फंसे हुए खाने को निकाल कर खा जाती है। सोचो जरा, ये छोटी छोटी चिड़िया भी उसके लिए एक तरह से खाना ही है। वो चाहे तो उसे पलक झपकते ही खा सकता है, लेकिन वो ऐसा बिल्कुल नहीं करता क्योंकि उसको पता है ऐसा करने से एकमात्र डेंटल केयर सिस्टम खत्म हो जाएगा। मगरमच्छ इतना पावरफुल होते हुए भी अपने ईगो को साइड में रखता है, चिड़िया को जगह देता है, उसकी रिस्पेक्ट करता है और चिड़िया भी उस पर ट्रस्ट करने लगती है।